हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल इनपुट मैथ्स। आज की क्लास में हम देखेंगे प्रॉब्लम ऑन ट्रेन्स, रेलगाड़ी से संबंधित प्रश्न देखेंगे। पार्ट 1 में मैंने कुछ क्वेश्चन कराए थे, इसके थोड़ा बहुत सिंपल क्वेश्चन कराए थे बेसिक समझने के लिए। तो आज हम उसी का पार्ट 2 करेंगे, जिसमें थोड़े से हम टफ क्वेश्चन लेंगे ताकि हमारा धीमे धीमे हमें समझ में आए। तो शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में कहा था, इस चैप्टर में केवल एक ही फार्मूला है, चाल बराबर दूरी बटे समय। केवल एक फार्मूला है और इसी फार्मूले से आप इस चैप्टर का कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। बस आपको चाहिए कि आप क्वेश्चन की लैंग्वेज समझिए। क्वेश्चन की लैंग्वेज अगर आप नहीं समझ पाएंगे तो क्वेश्चन आप ये नहीं कर पाएंगे। तो सबसे जरूरी है क्वेश्चन की लैंग्वेज, क्योंकि क्वेश्चन की लैंग्वेज ही आजकल एग्जाम में घुमा के पूछता है, तो हमें उसको समझने में बहुत समय लग जाता है और उससे हमारा टाइम भी बहुत वेस्ट हो जाता है फिर लगाने में। तो आज हम इसी को समझेंगे, कैसे हम लैंग्वेज को जल्दी से पिकअप करें और क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करें। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर दूंगा, अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए youtube.com/inputmaths, और फेसबुक पेज भी है मेरा, उसको भी आप लाइक कर दीजिए, इनपुट मैथ्स। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रॉब्लम ऑन ट्रेन्स, ये पहला क्वेश्चन है। कह रहा है 48 किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रही एक रेलगाड़ी अपनी आधी लंबाई की रेलगाड़ी को, जो इसके विपरीत दिशा में 42 किलोमीटर पर आवर की चाल से आ रही है, उसे 12 सेकंड में पार कर जाती है। यह रेलगाड़ी एक प्लेटफॉर्म को 45 सेकंड में पार कर जाती है। इस प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है? तो जैसे मैंने पहले ही बताया था कि केवल एक फॉर्मूला लिखना है, चाल बराबर दूरी बटे समय, वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो हम देखते हैं 48 किलोमीटर की पहली जा रही है रेलगाड़ी और 42 किलोमीटर पर आवर से दूसरी रेलगाड़ी जा रही है, और ये विपरीत दिशा में है, तो दोनों की चालें जुड़ जाएंगी। मैंने पहले भी वीडियो में बताया था आपको। तो दोनों जुड़े कितनी होंगी? 48 + 42 90। और ये देखिए यहाँ 42 किलोमीटर पर आवर की चाल से दिया हुआ है, यहाँ पे हमारा समय सेकंड में पूछ रहा है समय, और यहाँ हमारा मीटर में आंसर आ रहा है। तो हम इसको मीटर पर सेकंड में पहले समय को चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 5/18 से मल्टीप्लाई करेंगे, इज इक्वल टू, और डिस्टेंस हमारी क्या हो जाएगी? डिस्टेंस हो जाएगी हमारी, पहली कह रहा है कि रेलगाड़ी अपनी आधी लंबाई की रेलगाड़ी, तो पहले हमने पहली वाली रेलगाड़ी की लंबाई मान ली 2x और इसका आधा हो गया x, तो दोनों रेलगाड़ियों की लंबाई हो गई, जोड़ दी हमने, और इज इक्वल टू टाइम कितना होगा? टाइम दिया 12 सेकंड। तो हम इसको जब सॉल्व कर रहे होंगे तो हमारा 3x इज इक्वल टू आएगा 25 इंटू 12। इसको हम काटेंगे 9 से, 9 10 और 2 6, तो ये आएगा आपका 3x इज इक्वल टू 50 इंटू 6। तो x इज इक्वल टू कितना आएगा? 6 है यहाँ पे, 50 इंटू 200, x इज इक्वल टू 100 आ गया। अब क्या कह रहा है? अब कह रहा है कि यह रेलगाड़ी एक प्लेटफॉर्म को 45 सेकंड में पार कर जाती है, यानी पहली वाली रेलगाड़ी की लंबाई कितनी थी? 2x थी। तो x की वैल्यू 100 है, तो 2x की वैल्यू कितनी होगी? 200 होगी। तो पहली वाली रेलगाड़ी की लंबाई 200 आ गई। अब कह रहा है यह रेलगाड़ी एक प्लेटफॉर्म को 45 सेकंड में पार कर जाती है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है? अब हमारे पास चाल है, दूरी है और समय है, हम प्लेटफॉर्म की लंबाई निकालनी। तो वही फिर से फॉर्मूला, चाल बराबर दूरी बटे समय। चाल हमारी कितनी थी? 48 किलोमीटर पर आवर थी, तो 48 को हम पहले इसको बदल लेते हैं मीटर पर सेकंड में, इज इक्वल टू डिस्टेंस हमारी 200 आ गई, प्लस प्लेटफॉर्म को पार कर रही, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई भी होगी y हमने मान ली, इज इक्वल टू 45 सेकंड में पार कर रहा है। तो हम इसको सब सॉल्व करेंगे तो आएगा 200 प्लस y इज इक्वल टू 24 इंटू 25। तो 200 प्लस y इज इक्वल टू आएगा 600। तो y इज इक्वल टू कितना आएगा? 400। ये हमारी आ गई प्लेटफॉर्म की लंबाई, जो हमने प्लेटफॉर्म की लंबाई मानी थी। तो 400 हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। तो हमें लैंग्वेज पिकअप करना है और जल्दी से बस एक फॉर्मूला, चाल बराबर दूरी बटे समय लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
कह रहा है दो स्टेशन ए और बी एक दूसरे से 110 किलोमीटर दूरी पर स्थित हैं। एक रेलगाड़ी ए से प्रातः 7 बजे बी की ओर 20 किलोमीटर पर आर की चाल से जाती है और दूसरी रेलगाड़ी उसी दिन प्रातः 8 बजे ए से बी से ए की ओर 25 किलोमीटर पर आर की चाल से चलती है। वो किस समय मिलेंगी? तो हम इसके लिए एक डायग्राम जल्दी से ड्रॉ कर लेते हैं। ये है दो स्टेशन ए और बी, ये हो गया, इसकी दूरी 110 दी हुई है। कह रहा है एक रेलगाड़ी ए से 7 बजे चलती है, एक बजे 7 बजे चलती है और 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है, 20 किलोमीटर पर आवर से चलती है। और इधर कह रहा है 8 बजे से चलती है और 25 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है इधर की ओर, और ये चलती है इधर की ओर। अब क्या कह रहा है, 7 बजे बी की ओर 20 किलोमीटर और 8 बजे, तो हमने क्या देखा, हम दोनों का समय बराबर कर लेते हैं। इधर से 7 बजे से चल रहा है, इधर से 8 बजे से चल रहा है, तो हम इसको भी 1 घंटे चला देते हैं। पहले हम इस वाली रेलगाड़ी को 1 घंटे चला देते हैं, 8 बजे तक हम चला देते हैं। तो 8 बजे कितना चलेगा, वो 20 किलोमीटर चलेगा 1 घंटे में, क्योंकि 20 जा रहा था, यहां पे यानी पहुंच गया वो, यहां पे हो गया 20 किलोमीटर हमने यहां पे चल दिया। 20 किलोमीटर ये खत्म हो गया 110 में। तो जब 110 में 20 कम हो गया तो हमारा कितना आ गया 90, यानी ये दूरी हमारी 90 आ गई, ये वाली। इसको तो आप मुंह जबानी भी कर सकते हैं अगर आप प्रैक्टिस कर लेंगे। तो 90 आ गए। अब देखिए इसकी चाल है 20 पर सेकंड, फिर वही चाल बराबर दूरी बटे समय, v बराबर g/t। चाल दोनों की विपरीत दिशा में आ रही है ट्रेनें, तो 20 इसकी है और 25 इसकी है, तो ये हो गया 45। और दूरी कितनी है, दूरी हमने 90 निकाली है, 90, और समय पूछ रहा है, तो t इज इक्वल टू 90 बटे 45 इज इक्वल टू कितना आएगा, 2 घंटे आया। अब कह रहा है वो किस समय मिलेंगी, तो 8 बजे ये वाली इधर रेलगाड़ी चली थी, तो 8 से 2 घंटे जोड़ लीजिए, 8 से 9 10, यानी 10 बजे वो मिलेंगी। 2 घंटे आए, 2 घंटे बाद हमारी ये रेलगाड़ियां आपस में मिल जाएंगी। तो ये क्वेश्चन ऐसा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो स्टेशन ए और बी एक दूसरे से 220 किलोमीटर दूरी पर हैं। 220 के हमने ड्रॉ कर लिया ऐसे, ए और बी 220 है। ये कह रहा है एक रेलगाड़ी ए से 80 किलोमीटर पर आवर की चाल से बी की ओर जाती है और 30 मिनट बाद दूसरी रेलगाड़ी 100 किलोमीटर पर आवर की चाल से बी से ए की ओर जाती है। ये इधर से आ रही है 100 किलोमीटर पर आवर की आवर से बी से ए की ओर, और ये जा रही है 80 किलोमीटर पर आवर की। पर हमने क्या देखा, यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है 30 मिनट बाद दूसरी रेलगाड़ी 100 किलोमीटर। तो मैंने पहले जैसे क्वेश्चन में किया था, 1 घंटा पहले इस रेलगाड़ी को मैंने चला दिया था, तो इसी प्रकार हम इसको 30 मिनट चला देते हैं, 30 मिनट चला देते हैं। तो हम देख रहे हैं 1 घंटे में 80 किलोमीटर जाती है, तो 30 मिनट में आधे घंटे में कितनी जाएगी, 40 जाएगी। तो 40 ये चल चुकी है, ये पहली रेलगाड़ी यहां से 40 किलोमीटर चल चुकी। अब 220 और ये कितना बचेगा हमारा, 220 माइनस 40 इज इक्वल टू 180 आएगा, 180 आएगा। अब देखिए अब हमारी रेलगाड़ी यहां पे है, पहली रेलगाड़ी यहां पे है और दूसरी रेलगाड़ी यहीं पे है अभी। तो अब दोनों की क्या होगा, ये 1 घंटे में 80 चलेगी और ये 1 घंटे में 100 चलेगी, क्योंकि 100 किलोमीटर पर। तो देखिए हमारी दूरी तो 180 किलोमीटर है, तो जब ये 180 इधर चलेगी 1 घंटे में और ये 100 चलेगी, तो यहां पे तो आगे मिल गई ना एक ही घंटे बाद। तो कह रहा है कि ए से कितनी दूरी पर मिलेंगी, तो ए 40 यहां पे और 80 यहां पे, तो 8 4 12, 120 किलोमीटर बाद वो ए से 120 किलोमीटर बाद वो मिलेंगी। तो ये उस वाले क्वेश्चन में थोड़ा डिफरेंट है, कह रहा है ए से कितनी दूरी पर मिलेंगी, तो हमने ए से कैलकुलेट किया। ए से यहाँ 40 चली थी और 80 फिर चली, तो 120 किलोमीटर वो ए से दूरी पर मिलेंगी। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति ने अनुभव किया कि एक रेलगाड़ी उसे 6 सेकंड में पार कर गई। इस गाड़ी की विपरीत दिशा में जाने वाली गाड़ी ने इस व्यक्ति को 9 सेकंड में पार किया।
यदि दोनों गाड़ियों की लंबाई बराबर हो तो एक दूसरे को पार करने में गाड़ियां कितना समय लेंगी। बेसिक वही चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय कितना दिया है 6 सेकंड इसमें दिया हुआ है, d1 हमने कर दिया। और दूसरे में क्या कह रहा है, दूसरी चाल में क्या कह रहा है, कह रहा है विपरीत दिशा में जाने वाली गाड़ी इस व्यक्ति को 9 सेकंड में पार कर रही है, तो इसमें भी चाल बराबर दूरी बटे समय 9 सेकंड। अब कह रहा है यदि दोनों गाड़ियों की लंबाई बराबर यानी d1 इज इक्वल टू d2, तो टोटल चाल कितनी हो जाएगी इनकी, टोटल वेलोसिटी इज इक्वल टू हो जाएगी d/6 प्लस d/9, क्योंकि d1 इज इक्वल टू d2 है तो हम d प्लस d इज इक्वल टू कर सकते हैं। तो ये हमारा आएगा 18 3d प्लस 2d इज इक्वल टू 5d अपॉन 18। ये हमारी सापेक्ष चाल आ गई, टोटल चाल आ गई, टोटल वेलोसिटी आ गई। अब क्या फिर से वही फॉर्मूला, चाल बराबर दूरी बटे समय। चाल हमारी कितनी आ गई 5d अपॉन 18 इज इक्वल टू, अब d देखिए कह रहा है तो एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा, तो पहली गाड़ी की लंबाई कितनी थी d थी और दूसरी गाड़ी की d थी, तो d प्लस डी कितना होगा 2d। टोटल गाड़ियां हम यहां लिखते थे ना, टोटल गाड़ियों की लंबाइयां जितनी दी होती थी, प्लेटफॉर्म की लंबाई या रेलगाड़ी की लंबाई, तो वो लिखते थे, तो d प्लस डी इज इक्वल टू 2d हो जाएगा और समय हमारा t, तो d से d कट जाएगा, तो t इज इक्वल टू आएगा 18 गुणे 2 डिवाइडेड बाई 5, तो ये आपका आएगा 36 डिवाइडेड बाई 5 इज इक्वल टू 7.2 सेकेंड, 7.2 सेकेंड। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। तो आप देख रहे होंगे हर जगह केवल और केवल एक फॉर्मूला लग रहा है, चाल बराबर दूरी बटे समय, बस आपको लैंग्वेज समझनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन करना है। ये कह रहा है एक रेलगाड़ी ए मेरठ से शाम 4 बजे चलकर शाम 5 बजे गाजियाबाद पहुंचती है, दूसरी रेलगाड़ी बी गाजियाबाद से शाम 4 बजे चलकर 5:30 बजे मेरठ पहुंचती है, दोनों रेलगाड़ियां कितने बजे एक दूसरे को मिलेंगी। तो अब ये थोड़ा अपवाद है, इसको कह सकते हैं हमारा उस मेथड से नहीं लगेगा चाल बराबर दूरी बटे समय। ये देखिए क्या कह रहा है, यह है मेरठ और ये कह रहा है गाजियाबाद है। अब कह रहा है मेरठ से रेलगाड़ी ए यहां से चलना शुरू की और 4 बजे चली और 5 बजे पहुंच गई। अब गाजियाबाद से दूसरी ट्रेन बी 4 बजे चली और 5:30 बजे पहुंची। तो अब देख रहे होंगे इसमें कितने का डिफरेंस है, 1 घंटे का डिफरेंस है। मेरठ से गाजियाबाद पहुंचने में 1 घंटा लगता है और गाजियाबाद से मेरठ पहुंचने में 1.5 घंटा लग रहा है, यानी कि 60 मिनट और ये 90 मिनट। अब इसका हम एलसीएम लेंगे, ये हमारा आएगा 180, 3 2 5, अब 5 टोटल आ गया 5, अब हम 180 में डिवाइड कर देंगे 5 का, तो हमारा कितना आएगा 36। अब 4 कह रहा है कि दोनों रेलगाड़ियां कितने बजे एक दूसरे को मिलेंगी, तो 4:36 आया, तो 4:36 पे वो एक दूसरे से मिलेंगी, क्योंकि 4 बजे ये चल रही थी और 4 बजे ये भी चल रही थी, तो जरूर है 4 और 5 के बीच में ही कहीं मिलेंगी, तो 4:36 पे वो मिलेंगी। तो ये क्वेश्चन हमारा केवल ऐसा कह सकते हैं कि चाल बराबर दूरी बटे समय से नहीं लगा है, पर यह हमारा जनरल मेथड है। इस तरह का जब भी क्वेश्चन आपको दिया हो, जब कुछ भी ना दिया हो, केवल समय दिया हो, तो आप इस तरह से ही लगाइएगा। तो इस प्रकार आपने देखा कि हम प्रॉब्लम ऑन ट्रेन्स के क्वेश्चन कैसे लैंग्वेज समझ के जल्दी से क्वेश्चन कर सकते हैं। अगर आप लैंग्वेज में फंस जाएंगे तो क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। तो उम्मीद है आपको ये मेरा ट्यूटोरियल पसंद आया होगा, ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा। अगर
पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।